स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 12, अब हम कर रहे हैं डुअल नेचर ऑफ रेडिएशन एंड मैटर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आएंगे। पहला क्वेश्चन है द स्टॉपिंग पोटेंशियल इन एन एक्सपेरिमेंट ऑन फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट इज 1.5, सो व्हाट इज द मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी? तो इट इज 1.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। क्वेश्चन नंबर 2 कहता है मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन इज 3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, सो व्हाट इज द स्टॉपिंग पोटेंशियल? इट इज काइनेटिक एनर्जी मैक्स बाय E which is 3 volt. Intensity of radiation in photon picture of light, ये क्या है? It is the number of photoelectron emitted per second. Question number 4 कहता है why is photoelectric emission not possible at all frequencies? It is only possible if the energy of incident photon is greater than the work function. ठीक है, तभी ये possible होगा। Question number 5 कहता है proton and electron have same kinetic energy, तो which one has greater de Broglie's wavelength? डी ब्रॉगलीज वेवलेंथ जो होते हैं काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला ये है, सो mv इज इक्वल टू अंडर रूट 2me। डी ब्रॉगलीज वेवलेंथ जो होता है वो होता है h बाई एम वी। तो h बाई एम वी से हम, क्योंकि mv ये है, इसकी वैल्यू यहाँ पुट कर दो, सो लेमडा इज इक्वल टू अंडर रूट 1 बाई m। ठीक है, तो इनवर्स प्रोपोर्शन हो गया। क्वेश्चन नंबर 6 कहते हैं राइट द एक्सप्रेशन फॉर डी ब्रॉगलीज वेवलेंथ एसोसिएटेड विद चार्ज। यहाँ पर ये लिखना है, तो दिस यू कैन लर्न, याद करके चले जाना। क्वेश्चन नंबर 7 कहता है शो ऑन अ प्लॉट ऑफ नेचर ऑफ रेडिएशन ऑफ फोटोइलेक्ट्रिक करंट विद द इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन इंसिडेंट ऑन अ फोटो सेंसिटिव सरफेस। तो ये है आपका ग्राफ। क्वेश्चन नंबर 8 कहता है फाइंड द रेशियो ऑफ डी ब्रॉगलीज वेवलेंथ एसोसिएटेड विद टू इलेक्ट्रॉन्स एक्सेलरेटेड थ्रू 25 वोल्ट एंड 36 वोल्ट। देखो हमारा जो लैम्डा है इट इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू 1 बाई v, तो लैम्डा 1 बाई लैम्डा 2 इज इक्वल टू अंडर रूट v2 बाई v1, और यहाँ से आपका रेशियो मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 9 कह रहा है कि डिफाइन द इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन ऑन द बेसिस ऑफ फोटोन पिक्चर और उसकी एसआई यूनिट। तो देखो फोटो इमिटेड पर सेकेंड पर यूनिट एरिया, और एसआई यूनिट है m-2 s-1। क्वेश्चन नंबर 10 एन इलेक्ट्रॉन इज रिवॉल्विंग अराउंड द न्यूक्लियस विद कांस्टेंट स्पीड गिवन, फाइंड द डी ब्रॉगलीज वेवलेंथ। तो यहाँ पर जो h बाई mv होता है, ये अपनी केमिस्ट्री में भी पढ़ा होगा, इस फॉर्मूला से निकालेंगे। सो डुअल नेचर ऑफ लाइट के 10 क्वेश्चंस हैं, वेरी इंपॉर्टेंट, इसको आप करके जाना एग्जाम में। सो ऑल द वेरी बेस्ट।